ये वीडियो इस्लाम से जोड़ दी जाए इससे पहले इसकी सच्चाई जान ले तो बेहतर है। असल में यारों क्यूट से दिखने वाले इस परिंदे की ये वीडियो रियल टाइम में दबा के वायरल हो रही है और इस परिंदे के शौक सुनकर तो आपके भी होश उड़ने वाले हैं। दरअसल कहा जा रहा है कि ये परिंदा हद से ज्यादा ठंडे और बर्फीले इलाके में पाया जाता है और जो इंसान इसे एक बारी देख लेता है वो इस पर फिदा हो जाता है, क्योंकि यारों इसे एक बारी देखने के बाद वो इंसान ना चाहते हुए भी इसके करीब जाना चाहता है। अब यहाँ से शुरू होता है असली गेम। जब कोई इंसान इस परिंदे के करीब जाता है तो उस इंसान को तेज कपकपी यानी वो इंसान तेजी से थरथराना शुरू कर देता है और इसी हालत में वो इस परिंदे के कदमों में गिर जाता है और उसके बाद ये अनमोल नगीना उसे खा जाता है, मगर सबसे पहले दिमाग खाता है। लेकिन बता दूं कि इस तरह का कोई भी परिंदा इस दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता है और ये सब एआई का कमाल है। खैर लाइक